सर जो भी अभी हिमाचल और उत्तराखंड में जो बारिश हुई उसकी वजह से जो रोड्स डिस्ट्रॉय हुए, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी लोग कह रहे हैं कि क्योंकि इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हो गई है पहाड़ों में, तो एनवायरनमेंट पर इम्पैक्ट हुआ है और उस एनवायरमेंटल इम्पैक्ट की वजह से अब भूमि माँ रिस्पॉन्ड कर रही है, मदर नेचर इज रिस्पॉन्डिंग। तो आप डील कैसे करते हो इस सिचुएशन के साथ? मतलब पहली बात तो ऐसी है कि मैं महाराष्ट्र से हूँ, जी पुणे मुंबई में हमने वो सह्याद्री देखा है, जी तो ब्लैक